तरीब है हरनी मेरे नबी नु आवाज़ा पे मार दी है कौन है ते बाली करीब आए ते हरनी मेरे नबी दे नाल गल पे कर दी है ते हरनी कहदी है कमली वाले अज तरे दियाले गुजर गई यहूदी ने मेरे पैर च फंदा पाया आई कमली वाले मैनू कैदी बना के रखे आई सुने सामने गार उस गार दे अंदर मेरे निके निके बच्चे ने जेड़े मां याद करके रोंदे होणगे जेड़े भुख ते प्यास दी वजह तो रोंदे होणगे ते हरनी कहदी ए कमली वाले मेरे पैर का फंदा खोल दे मैं तेरे ना वादा करनी आ बच्चियां नू दुध पिला के वापिस आ जानियां कौन है ते बाली ने हरनी दे पैर का फंदा खोलिया ते फंदा खोल के नबी करीम ने अज करके ऊपर अपना पैर रखिया मेरे आका ने फरमाया वादा करके चली जदों तक तू नहीं आउंदी मैं तेरी जगह ते खड़ाई हरनी दौड़ दी गार दे अंदर आई ते आके अपने बच्चियां नू कहंदी ए बच्चियो जल्दी ना दुध पी लो मैं वापिस जाना है बच्चे कहंदे अम्मा तिन्ना दिनां दे बाद आई है ते वापिस जाण दियां गल्लां पई करनी है ते हरनी कहंदी ए पुत्तरो जल्दी दुध पी लो नबी नाल वादा करती आई इधर यहूदी भी आ गया जिन्हें हरनी नो कैदी बना के रखे आसी यहूदी आके मेरे नबी नो कहन लगा मोहम्मद मेरा शिकार तुसी छड़िया है कौन है ते बाली फरमाया बच्चियां नो दुध पिलाण गई है हुणे अपने बच्चियां नो दुध पिला के वापिस आ जाएगी यहूदी कहंदा मोहम्मद नाम कदे फतेहां चो निकले शिकार वापिस ते नहीं है मेरे नबी फरमाया आ जाएगी वादा नबी नाल करके गई इधर यहूदी मेरे नबी दे नाल गल्लां पिया करदा है उधर हरनी अपने बच्चे लेके दौड़ दिया रही यहूदी मेरे नबी नू कहण लगा मोहम्मद यो में सूरज डुब गया आई मेरे नबी फरमाया सामने निगाह मार के वेख हरनी भी आ गई हरनी ने आके नबी करीम दे कदमां च सिर रखिया यहूदी मेरे नबी वल वेखदा रह गया हाथ जोड़ के कहंदा सुनिया मन दियो रब दा सच्चा नबी ते रसूल हरनी नू मैं आजाद करवा मैनू कलमा पढ़ा के तो लख तो तुसी आजाद करिया عاقبت للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تعالى في شان حبيبه مخبرا وعامرا بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين امدادكم امدادكم اجرا جغم آزادكم دردی نو دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا نا کے سارا پیر کامل کاملا را رہنما خواجہ امیر الدین ولی قطب عالم پناہ بحال
ماں غریبا ہو خدا را یک نگا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما مل کے پڑھیے صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ علی آلک و اصحابک یا سیدی یا اللہ رب العالمین دی حمد و ثنا تو بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات مبارکہ تے ہدیے درود و سلام دا نذرانہ عرض کرنے تو بعد واجب الاحترام معزز علماء کرام نعت خوانانے شری بیان بانیان محفل نقیب محفل اج دی اے پاکیزہ محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اباب دے اس علاقہ بہاری پور دے اندر انعقاد پذیر ہے جس دا اہتمام مکرمی و محترمی جناب بھائی نظر حسین صاحب آپ نے اور اہل گاؤں نے بڑی محبت نال فرمایا محفل پاک دی نگرانی فرما رہے حضرت علامہ مولانا محمد صابر حسین عطاری صاحب آپ دے نال دیگر بھی جتنے علماء کرام تشریف فرمانے اللہ کریم ساریاں دا سایہ عطا دے سارے سراں تے قائم دائم فرمائے مہمان خصوصی بھائی صفدر علی صاحب دیگر جتنے بھی مہمان تشریف لے آئے اللہ کریم ساریاں نو قدم قدم تے نیکیاں دے ذخیرے عطا فرمائے وقت کافی خاصا بیت گیا تھوڑا وقت باقی ہے قرآن مجید فرقان حمید دی آیت کریمہ احباب کے سامنے تلاوت کرنے دا شرف حاصل کیتا خالق کائنات نے ارشاد فرمایا قل محبوب جی تسی فرما دیو یا اللہ آپ کیوں نہیں فرما رہے رب کریم نے قرآن چ دسیا وما ینطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا فرمائے جدو میں بولنا ہووے تے میں یار دی زبان تے بولنا کل محبوب جی تسی اعلان کرو بفضل اللہ و برحمتہ اے لوگو جدو تہاڈے تے اللہ دا فضل ہو جائے اللہ دی رحمت ہو جائے یا اللہ دو چیزاں ہو جان تے کی کریے اللہ فرمائے فبذلک فلیفرحوا جدو فضل تے رحمت ہو جائے پھر خوشی کرو پھر کی کرو خوشی کرو ہوا خیر مما یجمعون اے خوشی او دے نالوں چنگی ہے جیڑا مال تسی جمع کر دے ہو جمع کیتیاں جاندیاں نے دو چیزاں کنیاں ایک مال جمع ہوندا ہے ایک نیک اعمال جمع ہوندے ہیں اللہ دا قرآن دسنا چند ہے نبی پاک دے میلاد والی خوشی تیرے مال تو بھی چنگی ہے نیک اعمال تو بھی چنگی ہے تھوڑا پیچھے آ جاؤ فرمایا سونیا تسی اعلان کرو جدو آ جائے فضل جدو آ جائے رحمت کنیاں چیزاں نے سارے بولو ایک فضل تے ایک چیزاں کنیاں اے طالب علم تے علماء بیٹھن فبذلک اس میں اشارہ ہے اے بولیا جاندے ایک واسطے کنیا لئی نہ دو نہیں بولی دے نہ تنہ لئی نہ چون نہیں بلکہ بولی دے ایک لئی یا اللہ پیچھے چیزاں نے دو ایک فضل ایک رحمت چیزاں دو فبذلک اس میں اشارہ اے بولیا جاندے ایک لئی یا اللہ چیزاں دو نے اشارہ ایک دا ہے چیزاں دو اشارہ ایک دا چیزاں دو اشارہ ایک دا آواز قدرت آئی دو ہون تے دو آنکھاں دو ہون تے دو آنکھاں میں تے یار محمد نو پیدے اکو وار کیتا ہے فضل بھی میرا نبی ہے تے رحمت بھی میرا نبی ہے
मैं अपने यार नु फजल भी बनाया ते अपने यार नु मैं रहमत भी बनाया। आज दी तकरीर च कुरान ते हदीस चो ए वेखना है कि नबी पाक दी जात किन्ना को फजल है ते किन्नी को रहमत है। चूंकि मेरे तो कबल किबला मुफ्ती साहब ने अहबाब दे इश्क नु बड़ा गरमाया है, शाने से आबा वाहले बैत अहबाब ने बड़ी सुनी है, तो सही गल पूछो ना ते नबी पाक दा मुनकर ही सानू चंगा लगदा ते ना सहाबा पाक दा मुनकर ही सानू चंगा लगदा ते ना ही नबी पाक अलैहि सलाम दी आले बैत दा मुनकर ही सानू चंगा लगदा है। साडे सिर दा ताज ओही है जिहड़ा नबी पाक दी हर निस्बत दा हया करदा है, जिहड़ा हुजूर दी हर निस्बत दा हया करदा है। अल्लाह फरमाए जे तो फजल ते रहमत आवे फिर खुशी करनी है। उन फजल ते रहमत चीजा दो फबिज़ालिका इसमें इशारा इशारा एक दा चीजा दो अल्लाह फरमाए दो होन ते दो आखा मैं ते यार नु पैदा ही इको वार कीता है। फजल भी मेरा यार है रहमत भी मेरा यार है। आइए अल्लाह दा कुरान पढ़िए नबी पाक दी जात किन्ना को फजल बन के आई है किन्नी को रहमत बन के आई है। अल्लाह ने कुरान फिर वड कर दी थी तो अल्लाह करीम ने फरमाया अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबशिरन व नदीरा व दाइयन इलल्लाह बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा। अल्लाह ने इरशाद फरमाया मैं अपने यार नु शाहिद भी बनाया मुबशिर भी बनाया ते नदीर भी बनाया है वदाइयन इलल्लाह दा तार भी यार दे सिर ते रखिया है। कौन है ते वाली दिया शाना बयान करके अल्लाह फरमाया वबशिरिल मुमिनीन नबी अन्ना लहुम मिनल्लाहि फदलन कबीरा। अल्लाह ने इरशाद फरमाया मोमिनो खुश खबरी होवे मैं यार फजल बना के तुहानू अता कीता है। अर्ज कीती अल्लाह किसे नु पुत्र अता करे बाप अपना पुत्र गोदी च लै के कहंदा मेरे ते अल्लाह दा फजल आ गया। या अल्लाह किसे दा कारोबार चंगा होवे कारोबार दा मालिक कहंदा अल्लाह दा फजल आ गया। या अल्लाह किसे दी कोठी ते कार चंगी होवे कोठी कार दा मालिक कहंदा अल्लाह दा फजल आ गया। अल्लाह फरमाया दुनिया वालियों ते निके निके फजल ने मेरा यार बड़ा फजल मैं अपने यार नो फजले कबीर बनाया है। कौन है ते वाली ते गुलाम अल्लाह दा कुरान पढ़िया ते पता लगा नबी करीम दी जात फजल है। या अल्लाह तेरी रहमत कौन है। अल्लाह ने फरमाया वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिलआलमीन। अल्लाह ने फरमाया रहमत भी मेरे यार दी जात है पता लगया फजल भी कमली वाला है रहमत भी कमली वाला। अल्लाह दा कुरान कह रहा फजल ते रहमत आज फिर खुशी करनी कौन है ते बाली दे गुलामा हुण तर्जमा इंज कर लईए नबी दी आमद दा महीना आज गज बज के मिलाद करिया। पहले हुक्म है जो फजल आ जाए जो रहमत आ जाए नाल ही रब्बे करीम ने फरमाया मैं फजल भी अपने यार नु बनाया ते रहमत भी अपने यार नु बनाया। ते तर्जमा ए ये नबी करीम दी आमद दा महीना आवे ते गज बज के मिलाद करो ते सुन्नी बेकदरे ते नहीं सुन्नी कदर वाला है। इना अल्लाह दा कुरान पढ़िया रब कहंदा फजल ते रहमत आ जाए फिर चाहिदा तुहानू चाह चढ़ जान। अजे नबी करीम दी आमद दा महीना आन ही वाला नबी करीम दे गुलामा ने घर सजा ले गलियां सजा लईयां मस्जिद सजा लिया मोहल्ले सजा ले लाइट ला लिया बच्चिया ने हत्था च मिलादुल नबी के झंडे पकड़ ले ते कौन है दिवाली दे गुलाम गली गली कह रहे फजल और क्या चाहे
ضلع پتیولا اور کیا چاہیے مل گئے सुनिया ने नारा नहीं मारिया इमाम जलालुद्दीन सयूती फरमावे ने जदों तेरे ते मेरे नबी मां दी गोदी च आले कौन है ते बाली दी आमदी होगी जंगल दे जानवरां ने दौड़ ला दीती मशरिक वाले जानवर दौड़ के मगरी बल जा रहे मगरी वाले जानवर दौड़ के मशरिक बल जा रहे जानवर एक दूजे नु कह रहे मुबारक होवे कमली वाला आ गया कौन है ते बाली दे गलां मो तेरा ते मेरा नबी मां दी गोदी दे अंदर आया मेरे नबी दा मिला दोया डगरा नु चा चढ़ गए डगरा नु चा चढ़ गए डगरा नु चा चढ़ गए बंदर भी खुशियां मना रहे अमीना दा लाल है ओ किता बड़ा डंगर है जड़ा नबी दे मिलाद ते सड़दा नबी करीम दी आमद दे डंगरा नबी चा चढ़ गए कमली वाला आ गए अज दे डंगर नु समझ नहीं आ रही कदे लाइटां दे तराद कर रहे कदे नबी करीम दे मिलाद ते तराद कर रहे कदे सुनिया दे मिलाद नबी दे झंडे ते तराद कर रहे मैं कह जानी मां तेनु समझ क्यों नहीं आ रही केड़ी नस्ल दा डंगर नबी करीम दी आमद दे डंगर भी खुशियां मना के कह रहे मिल गए मुस्तफा और क्या चाहिए मिल गए मुस्तफा और क्या चाहिए फजले बारगाह ते नबी पाक दे सहाबा नबी पाक दे सामने बैठे मेरे आका फरमाया सहाबा जी सोना फरमाया तुहाडे विचों कौन है जेड़ा अबू राफे यहूदी दा मुंह बंद करे सुनिया ओ की करदा है मेरे आका पर मैं बड़ा जुबान दराज है ते मैं मुहम्मद की गुस्ताखी करदा है ते तुहाडे च कौन है जेड़ा ओदा सर तन तो जुदा करे आखे जी बाबे खादम रजवी कह के बंदे मरवा छड्डन मैं कह के नहीं मरवा छड्डे एक कानून मेरे नबी दे दौर दा बणे है मेरे नबी ने आप बनाया है सहाबा च बह के नबी पाक दसे है कि जेड़ा मुहम्मद दा गुस्ताख होवे जिंदा रहना ओदा हक बणदा ही नहीं जिंदा फिरे ए ड्यूटी मेनू दियो मैं तुहाडे गुस्ताख नु मारना नबी पाक दी बारगाह चो ड्यूटी ले लई ते खंजर खरीद लिया ते मेरे बाबा जी हुजूर फरमांदे हुंदे सन इश्क बड़ा दलेर हुंदा है ते इश्क आपने फैसले आप करदा है ते जे साईयां दा इश्क होवे ते साईं कंड लगण नहीं देंदे हजरत अब्दुल्ला बिन अतीक ते इश्क तो सच्चे जाइए नबी पाक दी बारगाह चो ड्यूटी लैनी कमली वाले मैं तेरे गुस्ताख नु मारांगा मेरा दिल करदा मैं इस इश्क दा रंग हजरत सफी सुल्तान बाहू दी कलम दी नोक ते रखा तो आली बाने सुल्तान फरमा दे ने आशिक होवी एते इश्क कमावी ते दिल रखी वांग ते पहाड़ा हूँ लख लख बदियां
यार जानी बाग बहारा हूँ मंसूर जे चौक सूली जाड़े ते जेड़े वाकिफ कुल सहाबी मेरे नबी दी बार अर्ज की कमली बालिया तेरे गुस्ताख नु मैं मारना मेरे नबी दी बार चोटी उठी लैके हजरत अब्दुल्ला गली च जा रहे गली के अंदर जादया जादया ओदे मकान ते नजर पै गई अबू राफे दा मकान अज इनू मारना इन्हें मेरे नबी करीम दी गुस्ताखी की सहाबी ने खंजर ले लिया अबू राफे दे मकान दियां सीढ़ियां दे नीचे छुप गए जदों अती रात पै गई अती रात वेले नबी दे यार ने खंजर कढ़िया ते सीढ़ियां चढ़ के गुस्ताखे रसूल दे कमरे दे अंदर आया हजरत अब्दुल्ला ने वेखिया अबू राफे अपने बिस्तर ते लेटे नबी करीम दे नौकर ने जाके ओदे पेट ते खंजर मारिया जदों खंजर मारिया दरा मारिया गईया अबू राफे ने चीख मारी ओदे नौकर ते चाकर कमरिया चो बाहर आए सहाबी रसूल पौड़िया उतर के नीचे आ रहे अंधेरी रात पता नहीं लगिया हजरत अब्दुल्ला दा पाँव पिछलिया सीढ़िया तो डिग गए पैर दी पिंडली टुट गई सहाबी रसूल ने अपने कपड़े दे नाल अपनी पिंडली नो बन लिया राती नबी दा गुस्ताख मारे सुबह फजर दी नमाज मेरे नबी दे पीछे आके पड़ी कौन है ते वाली सहाबा नु नमाज पढ़ा के मेरे नबी ने गुलामा बल वेखिया के वेख के मेरे नबी दी नजर अब्दुल्ला ते पै गई मेरे आका ने फरमाया अब्दुल्ला मेरे गुस्ताख दा की बने हाथ जोड़ के अर्ज की कमली वाले राती मार आया राती मार आया राती मार आया कमली वाले मैं तेरा गुस्ताख राती मार आया कौन है ते बाली फरमाया अब्दुल्ला दस लत ते कपड़ा क्यों बने अर्ज की कमली वाले जदों तेरा गुस्ताख मारिया पौड़िया उतर के नीचे आ रहा मेरा पाँव फिसल गए मेरी पिंडली टुट गई नबी करीम ने ए नहीं आखिया चल किसे हकीम कोल चलिए चल किसे तबीब कोल चलिए कौन है ते बाली दी जात फजल दे रहमत बन के आई है मेरे आका फरमाया अब्दुल्ला कपड़ा खोल मेरे नेड़े नबी करीम दे नौकर ने लत दा कपड़ा खोलिया बेंग करके लत मेरे नबी दे सामने कर दी थी तेरे ते मेरे नबी ने कौन है बाली के दुल्ला वाला हाथ फेरिया मेरे आका ने फरमाया चल अब्दुल्ला तरा चल के बखाते सही हजरत अब्दुल्ला कदे दौड़ते इधर जा रहे कदे दौड़ते इधर जा रहे सहाबा कहते नहीं यार अब्दुल्ला बस की बनया अखा च अथरू आ गए कहते मेरे पीर पाइयो हाथ नबी दा लग गए मैनू ये दिल लग गए जिवें लत टुटी कदे हजूर दा हाथ मुबारक लगा नबी पाक अलैहि सलाम ने अब्दुल्ला वाला हाथ मुबारक लाया हजरत अब्दुल्ला बिन अतीक फरमाते मैनू इंज लगता है जिवें लत टुटी कदे नहीं
क्योंकि फजल भी मेरे नबी की जात है, रहमत भी मेरे, बोलो बोलो रहमत भी मेरे। जदों ये हदीसे पाक का मंजर वेख्या ना सैयद आला हजरत ने गैरत दे इमाम ने तर्जमा किया, नहीं जिवें सखी सुल्तान बाहू दे कलाम ते बोलदे हो इंज अहमद रजा दी वारी भी बोलो भाई सुभान अल्लाह। आला हजरत हर बंदे नूं समझ च नहीं आउंदा, आला हजरत ओहदी समझ च आउंदा जिहदी अम्मी भी आला होवे, जिहदा अबू भी आला होवे, जिहदा उस्ताद भी आला होवे, जिहदा शागिर्द भी आला होवे, ते फिर पता लगदा की आखिया आला हजरत ने। सैयदी अहमद रजा ने जदों इह हदीसे पाक देखी ना ते मेरा इमाम ने नक्शा खिंचिया, ते मेरा इमाम कहंदा हाथ जिस सिमत उठा तो कमी कर दिया, हाथ जिस सिमत उठा तो कमी दो गली कर दिया, मौज बह मुस्तफा जाने रहमत फैला। फजल भी मेरा महबूब, रहमत भी मेरा महबूब। अल्लाह करीम ने अपने यार नूं फजल भी बनाया ते रहमत भी बनाया। हुण नबी पाक दी जात किन्ना कु फजल ते किन्नी कु रहमत बन के आई, जे सुभान अल्लाह बोलो ते मैं दूजी हदीसे पास पढ़ा भाई, इंज नहीं उच्चा बोलो सुभान अल्लाह। नबी पाक दे गुलाम हजरत अनस रजी अल्लाह तआला आप इरशाद फरमाते, मैं एक दिन अपने घर आया ते मैं वेखा मेरी माँ जी ना चुल्हे ते पतीली रखी है, ते पतीली चुल्हे ते रख के ना ते मेरी अम्मी हलवा पई बनावे, ते मैं आके पूछा माँ जी खैर है ये हलवा पिया बनता है, ते माई कहने लगी पुत्रा बह जा हलवा पक लैन ते दस नहीं है, माँ जी दसो ते सही हलवा पकाते क्यों जे, ते माई कहने लगी पुत्रा जी नबी पाक का ना हजरत जैनब ना निकाह है ते मैनू बड़ा चा है। नबी पाक दा निकाह ते मैनू बड़ा चा, ते मेरे कोल बह ते मैं हलवा बनानी आ, हलवा पक जाएगा ना ते मैं तेनू हलवा पा के देंगी प्याले च, ते नबी पाक दी बारगाह च लै जाई। जे सरकार पुछन ना हलवा क्यों लियांदा ई, नाले नबी पाक दी बारगाह च मेरा सलाम अर्द करी ते नाले मेरा पैगाम अर्द करी, अर्द करी सोना अज तुहाडा निकाह सी ते मेरी अम्मी नू चा सी ते मेरी माँ ने हलवा बना के भेजे है। हजरत अनस फरमाते ने मैं अपनी माँ को बह गया हलवा पकदा रहा, जो हलवा पकिया ना मेरी अम्मा जी ने इन करके ना पतीली लाई थले, हलवा पतीली चो कढ़िया ते प्याले च पाया, पतीली जो कढ़िया दे प्याला याद करो, पतीली जो कढ़िया दे नबी पाक दी बारगाह च पतीली नहीं भेजी, हजूर दी बारगाह च हलवा प्याले च पा के भेजिया, ते प्याले च पा के ना हजरत अनस दी अम्मा कहंदी पुत्रा चुक प्याला ते हजूर दी बारगाह च लै जा, नाले माँ दा सलाम आखी ते नाले माँ दा पैगाम आखी। हजरत अनस चुकिया प्याला नबी पाक दी बारगाह च आ गए, हजूर फरमाते ने अनस हलवा लियांदा ई जी सुणिया, मेरी अम्मा नाले सलाम आंदी सी ते नाले मेरी अम्मा कहंदी सी अज नबी पाक दा हजरत ज़ैनब ना निकाह है ते मैनू बड़ा चाए, ते मैं हलवा बना दिता है ते सोनिया कबूल करो। अच्छा हुण तवज्जो रखनी है, एक असीं आशिक रसूल आ, देख पका लईए ते कुंडी ला लैने आ, आप रात मासी दी, आप रात फुफी दी, आप रात ताई दी, जदों रह जाना करोड़ी करोड़ी, ते माई कहंदी कुंडी ला बालां नूं नहीं मन्नने। हुण नबी पाक दी बारगाह ते हलवे दा किन्ना एक प्याला, मैं दसना मेरे नबी किन्ना कु फजल ते किन्नी कु रहमत ने, एक प्याला सरकार सामने रखिया ते सामने रख के ना चंद सहाबा दा नबी पाक ने नाम लिया, जे समझाने वास्ते आखा ना मेरे नबी प्याला सामने रख के फरमांदे ने चलो खा लैने आ, पहलों अबू बकर नूं बुला लिया, आहा पहले मेरे यार उमरे फलूक नूं बुला लिया, जा मेरे यार उस्माने गली नूं बुला लिया, जा मेरे यार मौला अली नूं बुला लिया। इसे वाते सुनी कहंदा बाणी यार नबी दे आ यारा दा बन यार नबी दे आ यार सारे कह लो बन यार नबी दे आ यारा दा बन यार नबी दे आ यारा दा ए फैसला पंजा ते बारा दा ए फैसला पंजा ते बारा ए फैसला पंजा ते बारा दा
नबी दे आ यारा बाबा से यार नबी दे आ यारा दा शक होवे ते चल मदीने शक होवे ते अच्छा मजे दी गल लेवे शक आला मदीने जा नहीं सकदा हजरत सिद्दीक अकबर दे मुनकर नूं नबी पाक मदीने वड़न नहीं देंदे चल भी कालिया दफा हो जा जे सिद्दीक दा कुछ नहीं लगता साडा भी कुछ नहीं लगता असा ओहदे नाल प्यार करने आ जिहड़ा साडे यार सिद्दीक नाल प्यार करे ते जे को फिर भी टैंडा करे ओनू कन्नो फड़ ली ते आखी शक होवे ते चल मदीने शक होवे ते चल मदीने वेख ले जोड़ मीजारा दावे वेख ले जोड़ मीजारा बाबा ने यार नबी दे आ यारा बाबा ने यार नबी दे आ नबी पाक ने आखना जा फुलाने नु लिया फुलाने नु लिया फुलाने नु लिया ते मैं जो लैन चलिया ना अजे मैं दरवाजे तक पहुंचिया नहीं ते जूर पिछो बाल मार के फरमा देने अनस दी सुने फिर मैं जिन्हों का मैं ना लिया ना उन्होंने भी बुला लिया ते गली च जेड़ा भी मिले गली च गली च जेड़ा भी मिले उन्होंने आखी चल तेन हजूर बुला रहे कौन है दिवाली दे वाला मोचना भी अनस कह दे मैं नबी करीम दा पैगाम लेके जा रहा जिन्ना सहाबा दा मेरे नबी ने नाम लिया मैं उन्होंने जा के आखिया तुहानू नबी करीम ने बुलाया है फरमाते फिर मैं गली च जाना जेड़ा भी मिल दे जेड़ा भी मिल दे जेड़ा भी मिल दे मैं उन्होंने कहना चल तेनों नबी करीम बुला रहे फरमाते जी तो मैं सारियां नूं पैगाम दे के वापिस आया मैं देखिया मेरा नबी करीम दे ते नबी करीम दे गुलामा नाल भरिया किसे पूछिया यार अनस दसो किन्ने गुलाम आए ने हजरत अंदर फरमाते ने 300 दे करीब सहाबा मेरे नबी दी बारगाह दे अंदर आ गए मेरे आका ने हलवे दा प्याला सामने रखिया मेरा नबी एडा फदली एडी रहमत मेरे नबी ने प्याले दे उत्ते यतुल्ला वाला हाथ रखिया ते हाथ रख के मेरे नबी फरमाया अनस मेरे सामने आ जा हलवे दे प्याले ते मेरे नबी ने हाथ लग के जनाबे अनस नु सामने खला रिया ते सहाबा बल वेख के मेरे नबी ने फरमाया सहाबा टोलियां बनाई जाओ आई जाओ हलवा खाई जाओ तरा नु जाई जाओ सहाबा टोलियां बना के आ रहे जनाबे अनस कहते मेरे नबी ने करके प्याले ते हाथ रखे आए मैं थलो हलवा कड़ कड़ के सहाबा नू दे रहा सहाबा आई जा रहे खाई जा रहे घरां नू जाई जा रहे जदों 300 दे करीब सहाबा ने खा लिया सारे सहाबा आपे अपने घरां नू चले गए अजे मेरे नबी ने प्याले तो हाथ नहीं चुकिया मेरे आका फरमाया हलवा पार कड़ ले हुन तेरी ते मेरी वारी जनाबी अनंत परमादे ने मैं भी खा लिया मेरे नबी ने भी खा लिया अगला जुमला सुनोगे सीने च ठंड पैगी मेरे नबी ने फरमाया अनस प्याला चुक के घर ले जा उस मां नूं भी खवा दे जिने नबी नूं सलाम भेजिया जनाबे अनस फरमाते मैं ऐज करके प्याला चुकिया ते मैं सोची पै गया जेड़ा लेके आया ओ पौता सी या जेड़ा लेके चले आयो Yeah.
समझ आ रही पर मैं सुनिया तुहानू फजल भी बनाया ते तुहानू रहमत भी हलवा किन्ना खान वाले सहाबा किन्ने ते फिर हजूर फरमाते ने कर लै जा हजरत अनस फरमाते मैं प्याला चुकिया ते हैरान आ जिहड़ा लियांदा सी ओह बहुत है या जिहड़ा लै के चले ओह बहुत है एडा फजल ते रहमत मेरे नबी दी जात दी चलो जो सुभान अल्लाह बोलो तीजी हदीस सुनावा भाई नबी पाक दी बारगाह ते एक माई आ गई अपना पुत्र लेके या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ मेरा पुत्र है ते गल्ला नहीं करदा बोलदा नहीं अच्छा उन सहाबा दे इश्क तो सदके जावा सानू को बीमारी लग जाए साडे तो औखा वेला बन जाए ते असीं हकीमां को जाने आ तबीबां को जाने आ सहाबा दा अकीदा ही सी सारे जग दा तबीब भी इही है ते रब दा हबीब भी इही है इत्थों ही आराम आउणा है जिन्हों कितनों आराम नहीं मिलता उन्होंने मुस्तफा की बारगाह चो आराम मिलता है माई आगे सुनिया पुत्र गल्ला नहीं करता नबी पाक ने वेखिया हुज़ूर फरमाते ने माँ दी करो प्याले च लियाओ पानी माई पानी का प्याला हुज़ूर की बारगाह च लियांदा मेरे नबी ने पानी विच अपना लुआब मुबारक पाया जे होर सौखा करा तो माई दे सामने नबी पाक ने पानी च अपना पाया थुक मुबारक की पाया सारे बोलो की पाया अच्छा उन्होंने कन्नों फड़ के मौलवी लिया जरा कहता मैं नबी वर्गा तो नबी मेरे वर्गा है मैं क्या मौलवी की कर जाओ बीवी आंडी पकांदी होवे ते कोल बह के ना एवं एक अद्धी गल्लां करदे आ तुहाडी लाल डिग पई ना आंडी च चिमटा वखरा फिरना ते चो वखरा फिरना उन्हें आखना बगैर तो शर्म नहीं आउंदी बाला रोटी खानी है मैं भी हांडी खानी भाई थुका सड़ना है तो मौलवी हाथ जोड़ के आखना मैं कि जान बुरी के सट्टी है गैर इख्तियारी तौर पर पई है ना गल कर दें मेरे वास चुंदा तो मैं ना सुनता मैं गल कर सा मैं पता ही नहीं कदों पै गई है मैं क्या मौलवी जी थोड़ी गल कर दें एक लाल डिग पवे तो बुढ़ी को चो फिर रीसा वो दियाँ कर दे जिन्हें माई के सामने पानी च थुक मुबारक आप पाया है माई दे सामने सरकार पानी च थुक मुबारक पाया ते माई राजी हो गई वाह कमली वालिया पानी लियांदा सी तबरक बना छड़िया जे पानी लियांदा सी तबरक बना छड़िया जे नबी पाक अली सलाम ने पानी च अपना थुक मुबारक पाया कौन है दीवानी दे गुलामो मेरे नबी ने फरमाया माई ये पानी का प्याला ले जाओ अपने पुत्र नु पिला दे नाले पुत्र दे चेहरे ते छटा ला दे माई पानी का प्याला ले के आई अपने पुत्र नु पानी पिलाया नाले पुत्र दे चेहरे ते छटा मारिया माई दा पुत्र गल्ला करन लग पिया ते माई पुछदी उनी पुत्रा में तेरी मां बुलाया बोलिया नहीं पुत्रा तेरे अबू बुलाए बोलिया पर मैं नहीं बोलिया कि बोलदा मुहम्मद वर्गा मिठा किसे बुलाया कोई महबूब वर्गा मिठा किसे बुलाया कोई नहीं खड़ी दे तारदार हजरत मियां मोहम्मद बख्श की रूह तड़प गई तो खड़ी दे तारदार परमादे ने कख समादना ये मिश्री अंदर गल्ला नबी दियां मिठियां ओ यारे ते खारे खूब मिठे हो जान इत्थे गुंगे गल्ला करन इत्थे एक प्याला 300 सहाबा खा जान इत्थे नबी पाक अलैहि सलाम टुटियां लत्तां ते हाथ लां ते रब शिफावां देवे क्यों अल्लाह करीम ने यार नू फजल भी बनाया ते यार नू रहमत भी बोलो बोलो फजल भी बनाया ते रहमत भी ते इंज दा फजल ते रहमत बनाया जिदी जग ते कोई नहीं ना सुनदा ओदी आमीना दा लाल सुनदा जिदी कोई नहीं सुनदा ओदी आमीना दा लाल सुनदा
इमाम जलालुद्दीन सयूती फरमाते ने नबी पाक ने सलाम ना सहाबा नो नाल लेके ते हुजूर जंगल चो जा रहे ते मेरे नबी पाक दे कन्ना च मुबारक चबादा आ रही या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह हुजूर हैरान ने कौन है जेड़ा जंगल च मेनू आवाजा पे मारदा है ते नबी पाक सहाबा नु लेके थोड़ा जा अगे गए ना ते मेरे नबी ने वेखिया जंगल है एक हरनी है ओदे पैर च फंदा पाया है ते हरनी नु कैदी बना के बने है ते हरनी भजी होई मेरे नबी नु आवाजा पे मार दी है पैर च फंदा पाया है कैदी बना के बने है ते हरनी मेरे नबी नु आवाजा मार दी है यार ओ जानवर हो के जानदा जिदी कोई नहीं ना सुनदा ओदी आमीना दा लाल सुनदा है जानवरों भी पता है जिदी कोई नहीं सुनेगा ओदी आमीना दा लाल सुनेगा ते हरनी मेरे नबी नु आवाजा मार दी ते कैदी सुनावा की कहानिया रसूल अल्लाह सुनावा की मैं दर्दादी कहानिया रसूल अल्लाह खुदा दे हरनी दे करीब है हरनी मेरे नबी नु आवाजा पे मार दी है कौन है ते बाली करीब आए ते हरनी मेरे नबी दे नाल गल पे कर दी है ते हरनी कहदी है कमली वाले अज तरे दियाले गुजर गए यहूदी ने मेरे पैर च फंदा पाया आई कमली वाले मैनू कैदी बना के रखे आई सुने सामने गाल उस कार दे अंदर मेरे निके निके बच्चे ने जेड़े मां याद करके रोंदे होणगे जेड़े भुख ते प्यास दी वजह तो रोंदे होणगे ते हरनी कहदी है कमली वाले मेरे पैर दा फंदा खोल दे मैं तेरे ना वादा करनी आ बच्चियां नू दुध पिला के वापिस आ जानी कौन है ते बाली ने हरनी दे पैर दा फंदा खोलिया ते फंदा खोल के नबी करीम ने अज करके ऊपर अपना पैर रखिया मेरे आका ने फरमाया वादा करके चली जदों तक तू नहीं आउंदी मैं तेरी जगह ते खड़ाई हरनी दौड़दी नाल दे अंदर आई ते आ के अपने बच्चियां नू कहंदी है बच्चियो जल्दी ना दुध पी लो मैं वापिस जाना बच्चे कहंदे अम्मा तिना दिनां दे बाद आई है ते वापिस जाण दियां गल्लां पई करनी है ते हरनी कहंदी है पुत्तरो जल्दी दुध पी लो नबी नाल वादा करती आई इधर यहूदी भी आ गया जिन्हें हरनी नो कैदी बना के रखिया सी यहूदी आ के मेरे नबी नो कहन लगा मोहम्मद मेरा शिकार तुसी छड़िया है कौन है ते बाली फरमाया बच्चियां नो दुध पिलाण गई है हुणे अपने बच्चियां नो दुध पिला के वापिस आ जाएगी यहूदी कहंदा मोहम्मद नाम कदे फतेहां चो निकले शिकार वापिस ते नहीं है मेरे नबी फरमाया आ जाएगी वादा नबी नाल करके गई है इधर यहूदी मेरे नबी दे नाल गल्लां पिया करदा है उधर हरनी अपने बच्चे लेके दौड़ दिया रही यहूदी मेरे नबी नु कहण लगा मोहम्मद यो में सूरज डूब गया मेरे नबी फरमाया सामने निगाह मार के वेख हरनी भी आ गई हरनी ने आके नबी करीम दे कदमां च सिर रखिया यहूदी मेरे नबी वल वेखदा रह गया हाथ जोड़ के कहंदा सुनिया मन दिया रब दा सच्चा नबी ते रसूल हरनी नु मैं आजाद करना मैनू कलमा पढ़ा के दो लख तो तुसी आजाद करिया
तवज्जो है, अल्लाह फरमाए सोहणिया फजल भी तुहाड़ी ज़ात ते रहमत भी, मेरा नबी इंसाना लई नहीं जानवरा वास्ते भी हुजूर फजल ते रहमत बन के आए है। यहूदी कहंदा कमली वालिया मैनू कलमा पढ़ा दोज़ख तो आज़ाद फरमा, मेरा दिल करदा मैं इस आशिक दे इश्क दा रंग भी यारिफल दे सुल्तान हजरत सफी सुल्तान बाहू दी कलम दी नोक ते रखा। जे उच्चा दे सुभान अल्लाह बोलो भाई, मैं पता है तुसी थक गए हो, मैं भी तकरीर मुकान दे चक्करां च बई ये काफी खासा वेला गुजर गया है। हुण पहली बार तुहाडे पिंड आया, बंदा सलूक इहनां दा करे कि फिर भी मत्थे लगन जोगा रह जाए। तुरदा फिरदा बंदा फिर भी कितने मेली पै जाए भाई, ते सलूक इहनां दा करो। तवज्जो है, चलो उच्चा जाको सुभान अल्लाह। हजरत सखी सुल्तान बाहू दे इश्क दा रंग बयान फरमाया तो आरी बंदे सुल्तान दरवाजे ने इमाम सलामत हर कोई मांगे बेटे इश्क सलामत देखो तवज्जो फरमाओ भाई, अगर करबला दा टिब्बा भी वेखिए ते ओथे भी सहाबा ते आले बैत दा प्यार ही नजर आउंदा। दुश्मनी बोलो, दुश्मनी एवें कई बनाई सियाबा त्याले बैद की दुश्मनी, सियाबा त्याले बैद का प्यार है ते प्यार किन्ना कु है, अन्ने वाही प्यार है। दुश्मनी वाला ते खाता ही नहीं ना, अगर ये सुनी अली दे ना तो सड़दा तां ही नहीं गल्लां करदा। हुण मैं कह चलिया कुमाई ने पुत्र जमिया ही नहीं जिहड़ा सुनिया वांग अली अली करन जाणदा होवे। इन के नली अली करनी जिवें सुनी करदा, कईयां नूं साड़ा मेरे बाबे जी मियां तनवीर साहब तों अगे जी इन कर देंगे उन कर देंगे। मैं कहा तुहाडा प्यो भी कुछ नहीं कर सकदा, तुसां की कर सकदे हो। ओह चिराग कोटले वाले बाबे बालिया, हाँ ते कोटले वाले दे बाबे दा बलिया चिराग जिन्हों जमाना याद करे शेर मुहम्मद बनदा, ते इह ते उहदे घर दा चिराग, इहनूं कौन बुझा सकदा। बात समझ आ रही, जिहड़ी बात मैं करना चाहना। आखिरी मुनादरे करने मैं कह जदों बाबा एंड स्टेज ते बह के आंदा लियाओ जी जिहड़ा कोई है सामने, उदों सुथना किलियां हो जांदियां। कांड पिछे बंदा गल्लां करे तो मर्दानगी नहीं, गल मुंह ते करनी चाहिए। सुन्नी अली पाक तो सड़दा, मैं कह सुन्नी वर्गा अली अली करना किने, सुन्नी नाल अली अली कर कोई सकदा नहीं। सुन्नी अली अली इंज करदा है जिवें मौला अली पाक आखे है, जिवें अली पाक राजी ने, जिवें नबी पाक दा फरमान है, इंज सुन्नी अली अली करदा है। मेरा ते पीर गली गली पैगाम देंदा है अली के चाहने वालों के दिल का
अली के चाहने वालों के दिल काले नहीं होते जहां दूर हिलायत हो बाबा जी ने इस भैंने पा छड़िया जी करबला की दास सुना हूं जिमें की सानू करबला आनी है पचा लिया जे सियाबा त्या ते बैठ दी दुश्मनी नहीं प्यार की है जे होर जुमला सौखा करा दुश्मनी नहीं रिश्तेदारी है दुश्मनी नहीं रिश्तेदारी है कौन कहता है कि हम तुम में जुदाई होगी ये खबर किसी दुश्मन ने उड़ाई होगी दुश्मन ने खबर से नहीं जाना साढ़े को सुनो प्यार कहने दे नबी पाक दे दो यार एक का नाम हजरत अबू बकर सिद्दीक एक का नाम हजरत मौला सारे बोलो मौला अली पाक दे नाते बोलिया करो टिल्ला ना प्या करो अली का नाम इंज लिया करो बगाने नु पता लग जाए अली कल भी सुनी आंदा सी अली अज भी सुनी आंदा ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਢਿੱਲਾਂ ਤੇ ਅਲੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਛੱਡਿਆ ਮਲ ਮਾਰ ਕੇ ਚੌਧਰੀ ਬਣ ਗਏ ਤੁਸੀਂ ਸੀਨਾ ਤਾਣ ਕੇ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਅਲੀ ਕੱਲ ਵੀ ਸੁਣੀਆਂ ਦਾ ਸੀ ਅਲੀ ਅੱਜ ਵੀ ਸੁਣੀਆਂ ਦਾ हजरत अबू बकर सिद्दीक ते हजरत मौला अली नबी पाक दे दो यार शादियां हो गईं जदों जवान हुए अल्लाह करीम ने औलाद दा सिलसिला चलाया हजरत अबू बकर सिद्दीक नूं रब ने पुत्र अता कीता ते नबी पाक दे यार ने पुत्र दा नां रख्या मुहम्मद बिन अबू बकर की नां रख्या मुहम्मद बिन अबू सारे बोलो मुहम्मद बिन अबू मौला अली नूं रब ने पुत्र दिता ते मौला अली ने पुत्र दा नां रख्या हुसैन ਕੀਨਾ ਰੱਖਿਆ ਇਧਰ ਨਾ ਕੀ ਏ ਮੁਹੰਮਦ ਬਿਨ ਅਬੂ ਇਧਰ ਨਾ ਕੀ ਏ ਹੁਸੈਨ ਕਿਹਦਾ ਪੁੱਤਰ ਏ ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ ਹੁਸੈਨ ਕਿਹਦਾ ਪੁੱਤਰ ਏ ਮੁਹੰਮਦ ਬਿਨ ਅਬੂ ਬਕਰ ਕਿਹਦਾ ਪੁੱਤਰ ਏ ਹੁਣ ਚੈੱਕ ਕਰਿਆ ਜੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ ਕੈਸੀ ਏ ਕੌਣ ਹੈ ਦੀਵਾਨੀ ਦੇ ਗੁਲਾਮੋ ਨਬੀ ਦੇ ਯਾਰ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਜਵਾਨ ਹੋਇਆ मुहम्मद बिन अबू बकर भी जवान होए आका हुसैन भी जवान होए शादियां हो गई बेला गुजरता जा रहा मुहम्मद बिन अबू बकर ने अल्लाह ने पुत्र अता फरमाया मुहम्मद बिन अबू बकर ने पुत्र का नाम कासम रखिया इमाम हुसैन रब ने पुत्र दिता नाम ज़ैनुल आबिदीन रखिया इधर कासम भी जवान होए ज़ैनुल आबिदीन भी जवान शादियां हुई जो औलाद पैदा हुई रब ने कासम नो बेटी अता फरमाई बेटी का नाम उम्मे फरमाए इमाम ज़ैनुल आबिदीन अल्लाह ने पुत्र अता फरमाया इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने पुत्र का नाम मुहम्मद बाकर रखिया उम्मे फरमा भी जवान हुई मुहम्मद बाकर भी जवान हुए अज लोग कहते सियापा त्याले बैन की आपस दुश्मनी है जिथे दुश्मनी होवे साका चारी नहीं करी जिथे
दुश्मनी होवे बेटिया दे रिश्ते नहीं करी दे इधर पोतरी अबू बकर दी है पोतरा मौला अली ने फरमाते मोहम्मद पाकर दी आपस में शादी हो गई वेला गुजरता जा रहा जो रब ने औलाद देन दा वेला करीब लियांदा इना तुमां दे विचों रब ने जेड़ा पुत्र अदा कीते ओ पुत्र आम पुत्र नहीं इल्मे कीमिया दा बड़ा वड्डा माहर जाबर बिन हय्यान दा उस्ताद इमाम आदम अबू हनीफा दा भी उस्ताद उस पुत्र दा नाम इमाम जाफर सादिक कियामत तक शजरा पढ़ के वेख लो जेड़ा भी हुसैनी सैयद पैदा होवेगा हजरत जाफर सादिक दी नस्ल विचों होवेगा जेड़ा सच्चा सैयद होवेगा नबी दे यार सिद्दीक नू बुरा नहीं आखेगा क्योंकि सैयद जानदे ने असी अली दे पोतरे आ सिद्दीक दे पोतरे तलक समझ आया जेड़ा होवे सच्चा सैयद नबी दे यार सिद्दीक नू भौंकेगा सैयद जानदे ने जे अली दे पोतरे आ सिद्दीक दे दोतरे आ ते जेड़ा कहंदा जी मैं शाह साहब आ शाह नहीं मैं जी अली पाक दा पोतरा मैं सिद्दीक नू नहीं मनदा मौला अली फरमांदे ने परां दबा हो जे सिद्दीक दा दोतरा नहीं ते मेरा भी पोतरा नहीं मेरा ओही पोतरा है जेड़ा सिद्दीक दा दोतरा है हुण पता लगा दुश्मनी नहीं रिश्तेदारी चलो थोड़ा जिहा होर अगे चलिए ईरान फतह होया ना ईरान ते ईरान दे बादशाह दी शहजादी हजरत शहर बानो एक कैदी बन के आ गईयां ते दौरे खिलाफ सी नबी ते यार हजरत उमर दा अगे जी उमर ने वफा नहीं कीती उमर ने वफा नहीं कीती मैं कहा बकवास बंद कर कुतिया जिदे नाल उमर वफा ना करे ओदा ते जनाजा ही नहीं जिदे नाल उमर वफा ना करे ओदा जनाजा जायज तुसी आखना मौलवी जी किवें बच्चा पैदा होवे ते लोथड़े दा लोथड़ा एक साह भी ना लवे जनाजा है ते जे एक घड़ी भी उमर लभ जाए ते अगे रखो शाफियों व मुशफा मैं क्या उमर वफा कीती है ते इत्थों तक पहुंचे है हजरत बीबी शहर बानो आईया ना ते दौरे खिलाफ असी हजरत उमर दा आखरी गल्ला ते सामने सहाबा बैठे सन अब कीती मेरे पाला शहर बानो आ गई है ते ए ईरान दे बादशाह दी शहजादी है एदा निकाह शहजादे ना करो पर मैं केड़ा शहजादा आखे तुसी अमीरुल मोमिनीन हो तुहाडा पुत्र शहजादा है आका उमर फरमाया चुप करो शहर बानो शहजादी है एदा निकाह मैं वाकई किसे शहजादे ना करांगा एदा निकाह वाकई किसे अच्छा हुण हजरत उमर दीयां नजरां च शहजादा कौन है थोड़ी देर बाद नबी दा यार बोलिया जुबाने अदल खुली आका उमर दी आवाज आई ऐना हुसैन उबनो अली दसो अली दा पुत्र हुसैन किधर है आका हुसैन आ गए हजरत शहर बानो दा निकाह नबी दे यार उमर ने आका हुसैन दे नाल कीता निकाह करके पर मैं सहाबा वेखे आ जे शहर बानो शहजादी है उमर दियां नजरां च हुसैन शहजादे शहर बानो शहजादी है उमर दियां नजरां च हुसैन शहजादे बचपन से माने दिल में बसाया हुसैन है बचपन से माने दिल में बसाया हुसैन है बचपन से माने दिल में बसाया हुसैन है मुझको तो लोरियों में सुनाया हुसैन है मुझको तो लोरियों में सुनाया
और क्या मुझको गिराएंगे ये वक्त के यजीद, क्या मुझको गिराएंगे ये वक्त के यजीद, क्या मुझको गिराएंगे ये वक्त के यजीद, मेरी तो नस नस समाया। जेड़ा जेड़ा हुसैनी आखे मेरी तो नस नस में समाया। अच्छा भी हुन तवज्जो रखनी है, पहलों की सी सच्चा सैयद नबी दे यार सिद्दीक नु भौंकण, ओनू पता जी अली दे पोतरे आ ते सिद्दीक दे हजरत आका हुसैन दे नाल शहर बानो दा निकाह किने कीता है, बोलो बोलो किने कीता है, ते जेड़ा सच्चा सैयद होया कदे अब्बे ते निकाह खान नु बुरा नहीं आखेगा, अब्बे दे निकाह खान बुरा। अच्छा ये ते मोहब्बत है हजरत उमर दी आका हुसैन नाल, बस भाई आखिरी गल कर बना ते मैदान चलिए, आओ वेखो ते सही नबी दा यार उमर ते प्यार करदा है हुसैन पाक नाल, क्या अली दा पुत्र हुसैन भी प्यार करदा है नबी दे यार उमर नाल के नहीं करदा, ये भी तो सवाल है ना। आका उमर ते प्यार करदे ने, क्या आका हुसैन भी करदे ने? मैं कह जी इन्ना को करदे ने जिन्ना तुहाडी समझ च आ सकदा ही नहीं। ते आका हुसैन ने प्यार ओथे कीता है जिथे इंसान दी सोच गुम हो जांदी है। आखे किथे कीता है? मैं कह करबला दे टिब्बे ते कीता है, तीरां दे साए थले कीता है, अकबर दे सीने च बरछी मरवा के कीता है, अब्बास वर्गे वीर दे बाजू कटा के कीता है। ਤੁਸੀਂ ਆਖਣਾ ਮੌਲਵੀ ਜੀ ਕਿਵੇਂ ਕੀਤਾ ਹੈ? ਕੌਣ ਹੈ ਦੀਵਾਲੀ ਦੇ ਗੁਲਾਮੋ? ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਮੈਦਾਨ ਆਇਆ, दस मुहर्रम में करबला दा मैदान जंग शुरू हो गई, कदे बाहर बिन कल भी जा रहे कदे होर बिन रिया ही जा के जान दा नजराना दे रहे, कदे मेरे हुसैन दा पुत्र अली अकबर जा रहे करबला दा मैदान, शहजादा अली अकबर दे सीने च तीर बज गया, हजरत गादी अब्बास सलमदार दे बादू कलमे हो गए, सैयद ज़ैनब दे पुत्र कुर्बान हो गए, हजरत इमाम कासम दे टुकड़े हो गए, मेरे इमाम दे छे महीने दा पुत्र है गले च तीर बज गया, सारा कुंबा कुर्बान करके अली दा लाला समाना वल वेखदा है, ते वेख के कहंदा रब्बा जिवें तू राजी है ओवें हुसैन राजी, सारा कुंबा करबला दे मैदान च आका हुसैन ने अल्लाह दी राह ते कुर्बान कर दिता, जदों शहजादा अली असगर दी कमर ते मट्टी पा के मेरे इमाम खैमे दे अंदर आए, मेरे इमाम ने वेखिया मेरे इमाम दे इक पुत्र करबला जान वास्ते तैयार हो गया, जेड़ा हुण तैयार होया ए कौन है बीमारे करबलाई, जेड़ा हुण तैयार होया एदा नाम इमाम ज़ैनुल आबिदीन, जदों आका हुसैन वेखिया मेरा पुत्र तैयार हो गया ते पुत्र वल वेख के कहंदे पुत्रा दस किधर जाण दी तैयारी है, अर्ज कीती पापा मैं भी करबला चलिया, मेरे हुसैन फरमाया ज़ैनुल आबिदीन बेटा तुसी नहीं जाना, अर्ज कीती पापा मैं क्यों नहीं जाना, फरमाया पुत्रा तेरे तो मेरी नस्ल चलनी, पढ़े लिखे बंदे बैठे अगर नस्ल बचाण वास्ते अगर नस्ल चलाण वास्ते शहजादा अली अकबर बचाया जाता गल बड़ी चंगी होगी, क्योंकि अकबर ओवे जिदी सूरत मेरे नबी नाल मिलदी, पर शहजादा अली अकबर दे सीने च तीर बज गया, जदों ज़ैनुल आबिदीन दी वारी आ गई फरमाया ज़ैनुल आबिदीन बेटा तेरे तो मेरी नस्ल चलनी, सवाल पैदा होता नस्ल ज़ैनुल आबिदीन तो क्यों चलेगी, आका हुसैन जानते सन कई कालिया नबी दे यारां नूं भौंकना है, उस वेले मेरे इमाम
ज़ैनुला में दीन को बचा लिया। फरमाया ज़ैनुला में दीन पुत्रा तेरे तो नस्ल चलेगी क्योंकि तू शहर बानो दा पुत्र है। शहर बानो दा निकाह मेरे नाल नबी दे यार उमर ने कीता है। मैं हुसैन जाना वा मेरी नस्ल दा आखरी सैयद भी फरूक दी अता नाल पैदा। मेरी नस्ल का आखिरी सैयद भी फरूक की अता नाल पैदा होगा। पुत्रा नस्ल तेरे तो चलेगी फिर ज़ैनुल आबिदीन तो नस्ल चलेगी। वो यार यजीदी ते किन्ने ही बच गए पानी नहीं पींदे रहे। अज यजीदियां दा नाम लैण वाला कोई नहीं नस्ल मुक गई। मेरे हुसैन दा एक ज़ैनुल आबिदीन बचिया। गली गली सैयद पिंड पिंड सैयद शहर शहर सैयद। वो यार मेरे इमाम दी नस्ल क्यों ना चले। अल्लाह यार ने वादा कीता इन्ना आतैना कल कौसर। सुनिया असा तेन कौसर दे दिता है। ये शरीक मेरे मार देने के मुहम्मद का पुत्र तुर गया है मुहम्मद औतर हो गया है। इन्ना शानिया का हुआ अब तर कमली वाले तेरा दुश्मन उतर जाएगा। तेरी नस्ल में इंज दी चलावांगा पिंड पिंड सैयद होंगे शहर शहर सैयद होंगे। तेरी नस्ल चलेगी कमली वाले एक ज़ैनुल आबिदीन बचिया। मेरे इमाम ने सारा कुंभ करबला के मैदान च कुर्बान किया है। तख्त वास्ते नहीं ताज वास्ते नहीं जिसके लिए यजीद ने लाखों जतन किए वो तख्त तो हुसैन के कदमों की धूल था। मेरे हुसैन तख्त ते ताज वास्ते नहीं इको शर्त सी नाने दा दीन रह जाए ओदी आन रह जाए ओदी शान रह जाए लुटी जाए भावे जो हुसैन दी आज जिंदा नाने दा दीन इस्लाम रह जाए। दीन इस्लाम की बका की खातर मेरे हुसैन ने सारा कुंभा बारे आ। आइए करबला दा मंदिर में हजरत सखी सुल्तान बाहू को पूछा तो आरी बाने सुल्तान फरमाते ने जे कर दीन इलम बिच होंदा ते फिर सर मेरे क्यों चढ़ दे फिर पानी क्यों बंद दे कर दे ऊंचे कर कर दे मलाला सरबरी दा ते फिर खेमे तबू क्यों दे सड़ सिर कुर्बानी कर दे कुंबा खुदा दी राह ते कुहाया हुसैन ने खंजर दे हेत फर्ज नू निभाया हुसैन ने। नुकता अमल थी दसे है मोमन दी बैत दा फासक दे अगे सिर नहीं झुकाया हुसैन ने। मेरे इमाम अली मुकाम सारा कुंबा करबला दे मैदान च कुर्बान करा के यही दरस दिता है कि मैं करबला च सारा कुंबा वारे है जालम दी बैत मेरे इमाम दा सबक है। पीर फड़न तो पहले वेख लिया जे बेनमाजी ते नहीं शरीयत दा बागी ते नहीं यजीदी ते नहीं। जे अगे यजीदी नजर आवे ते ओदे हत्थां च हाथ नहीं देना ओदे हत्थां च हाथ दिया जे जिदे किरदार विच हुसैन नजर आउंदा होवे। अल्लाह करीम अमल दी तौफीक अता फरमाए। जिन्ने संगी आए हो अल्लाह कदम कदम ते नेकियां दे ज़खीरे अता फरमाए।
माशाल्लाह पांच बच्चे भी ने भाई उन्हां दी दस्तारबंदी भी होएगी उन्हां दे सर ते दस्तार रखी जाएगी बड़ी खुश नसीब ने बाप जिन्हां दे बच्चे ने कि जिन्हां दे सर ते दस्तारे फजीलत सजाई जा रही है तमाम ही बाप बैठे रहा जे ये मंजर भी तको भाई ये भी ते कईयां मामा दे लाल ही ने ना जिन्हां दे सिर ते पग रखी जा रही है अल्लाह करीम इन्हां बच्चियां नूं पग दी लज रखण दी तौफीक अता फरमाए सदा वसदा रहे तेरा दोबारा या रसूल अल्लाह। अच्छा जी माशाल्लाह बोलो सुभान अल्लाह। मेरा पीर पैगाम देंदे सदा वसीदा रबे तेरा कमालाया रसूल अल्लाह जिथे हुण दे गरीबां दा गुजारा मेरे नबी दे टुकड़े खा के हाथ का चंदा बना किया के जिथे हुए गरीबां दा गुजारा रसूल अल्लाह किसे सुनिया सिर्फ तेरा सहारा रसूल अल्लाह सहारा तेरे टुकड़ों पे पले खैर की ठोकर पे मदा तेरा सहारा रसूल अल्लाह सहारा आलम नशरा सीमाए लोगों लख थारा सभी थार मदीनाए सहारा ताहिर हम्द में दुनिया से मुसलमान दिया सहारा रसूल अल्लाह सहारा लबैक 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 अपने हाथ।